जब भी हमारे घर में वेल्डिंग का काम होता है तो हमें यह जरूर बताया जाता है कि वेल्डिंग की लाइट को नहीं देखना चाहिए, लेकिन फिर भी हम उसे देखने की कोशिश करते हैं और ऐसा करना हमारी आंखों को नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन वेल्डिंग लाइट में ऐसा क्या है जिसकी वजह से हमें उसे नहीं देखना चाहिए? आइए जानते हैं। तब तक वीडियो को लाइक और चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब कर दीजिए। वेल्डिंग के दौरान अल्ट्रावायलेट यूवी रेस और फ्लाइंग मेटल्स के टुकड़े निकलते हैं, जिससे वेल्डर्स फ्लैश या फोटोकेराटाइटिस हो सकता है। ये आम तौर पर टेम्परेरी होता है, लेकिन कुछ अन्य चोट आपकी दृष्टि को हमेशा के लिए नुकसान पहुंचा सकता है। और साथ ही वेल्डिंग से निकलने वाली यूवी रेस